नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारे कुछ मित्रों ने हमसे पूछा था कि ये मशीन चलते समय कितना आवाज़ करती है, तो ये वीडियो हमने इसी डाउट को क्लियर करने के लिए बनाया है। शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि इस मशीन के शोर को या साउंड को हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला, जब वो वॉशिंग कर रही होती है, और दूसरा स्पिनिंग यानी कपड़े सुखाने के दौरान। ज़्यादा साउंड ये मशीन करती है आपका स्पिनिंग साइकिल में। वॉशिंग में तो इसका शोर ना के बराबर है, और मैं अभी आपको दिखाने भी वाला हूँ इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। अभी हमारा वॉश साइकिल चल रहा है और इसमें मशीन जो है ना के बराबर शोर करती है, आप भी देख सकते हैं। और अब हमारा शुरू हो रहा है स्पिनिंग साइकिल। तो स्पिनिंग के दौरान ये मशीन पूरी स्पीड एक बार ना दे करके स्टेप्स में उस स्पीड को धीरे धीरे बढ़ाती है। तो ये है हमारा स्टेप 1। ये है हमारा स्टेप 2। ये है हमारी स्टेप 3 की स्पीड। और ये हमारी स्टेप 4 की स्पीड। और ये है हमारी स्पिन की फुल स्पीड। तो देखिए दोस्तों, फुल स्पीड में भी ये मशीन जो है स्पिनिंग के दौरान बहुत ज़्यादा शोर और वाइब्रेशन नहीं करती है। ये बड़े ही रीजनेबल लिमिट्स में रहती है। कंक्लूजन की अगर बात करें दोस्तों, तो ये मशीन आपको सिर्फ 15,000 रुपये में अवेलेबल है, जबकि बाकी कंपनियों की मशीनें कोई 30,000, 35,000, 40,000 तक भी अवेलेबल हैं इस कैपेसिटी के लिए। तो इसका प्राइस बहुत रीजनेबल है, और माइडिया का ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है। कपड़े भी साफ धोता है, कोई वाइब्रेशन नहीं है, आवाज़ भी बहुत ज़्यादा नहीं है। मैंने जो एक चीज़ इसमें नोटिस की है वो ये है कि अगर इसका टब आप पूरा भर देते हो तो वॉश तो ये कर देगा, लेकिन स्पिनिंग में ये उसको पूरी तरह से स्पिन नहीं कर पाएगा। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप इसका टब जो है 3/4 ही भरें, जिससे कि ये स्पिनिंग और वॉशिंग जो है ठीक ढंग से कर पाए। क्योंकि ज़्यादा कपड़े भर देने से इसका बैलेंसिंग बिगड़ जाता है, और फिर ये, जैसे मैंने आपको बताया कि स्पिनिंग की स्पीड ये बार स्टेप्स में बढ़ाता है, तो फिर ये फुल स्पीड पे स्पिन ना करके उसको कम स्पीड पे स्पिन करके ही छोड़ देगा आप। तो ये एक चीज़ ज़रूर है जो मैंने नोटिस की है। अब मुझे नहीं लगता कि ये सिर्फ इसी मशीन की एक फीचर या समस्या है। ये मुझे लगता है कि बाकी मशीनों में भी ज़रूर ऐसा ही फीचर होगा, जिससे कि मशीन अपने आप को नुकसान ना पहुंचाए। उसके लिए उसकी स्पीड वो ज़्यादा लोड के कंडीशन में बढ़ाएगा ही नहीं। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा, और इसमें मैंने आपके सभी समस्याओं का, डाउट्स का क्लैरिफिकेशन देने की कोशिश की है। अगर आपके मन में अभी भी कोई प्रश्न बच जाता हो तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में लिखिए, हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। थैंक यू, धन्यवाद। तो दोस्तों, आपको अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और मैं इस वीडियो के ऊपर कुछ लिंक्स भी दे रहा हूँ, जो हमारे अदर वीडियोज़ हैं उनको भी आप देखिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू।